मैंने इस प्यार में कभी तुम्हारा नाम, पहचान, तुम्हारा फैमिली बैकग्राउंड, बैंक बैलेंस कुछ नहीं देखा। मुझे ट्रस्ट इश्यूज थे, लेकिन फिर भी मैंने तुम पे ट्रस्ट किया था प्रेम। तुम्हें मेरे पास्ट के बारे में सब कुछ पता था, लेकिन मुझे तुम्हारा पूरा नाम तक पता नहीं था। फिर भी मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार थी, तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी गुजारने के लिए तैयार थी। घर, गाड़ी, फाइनेंशियल सपोर्ट कुछ नहीं मांगा था तुमसे। मांगी थी तो सिर्फ सच्चाई और ऑनेस्टी। तुम इतना भी नहीं दे पाए मुझे।